8वां दिन के शुरुआत हाफ टी शर्टे के साथ सुबह सुबह एक दिन रहा एलिए बताओ तो लोन के कितना दिन आनर देखत हो लोन सुनत हो हमार वीडियो एलिए बताओ जरूरी है। अब काहे बताइनी है इहो बाद में बताई में ओकरे पास सीधे निकलनी हम फटाफट प्लांटे से खुटहा कहाँ बा इहो तो लोन के बाद में बताई में कि कहाँ बाटे। फिर गनी जब अलग वहाँ माल लेनी कौन माल इहो तो लोन के बाद में बताई में जल्दी से वहाँ निकलनी प्लांटे पहुँचनी ओकरे बाद माल के कहीं हेरा फेरी कौन माल लोग गई ना आनर लोग के बता देनी स्ट्रिंग हो भाई ओकरे पास से सीधे हम पहुँचनी प्लांटे पे प्लांटे से माल हेरा फेरी कही के फिर माल भरवनी फिर गईनी हम सीधे मॉडल सापे में का करे दारू पिए नहीं गईनी माल उतारे कौन माल पानी लौकता ना ओकरे बाद जल्दी से मॉडल सापे से निकलनी बहरे काहे होत रहा वहाँ गर्मी बहुत तेज ओकरे बाद सीधे नी गाड़ी लेके देखत का वाणी अरे रवि आ गई ना तनी लेट है ना अबीर सवेरे ना कोनो बात नहीं आ गई ना ओकरे बाद सीधे गई एक जगह भट्टी में वहाँ उतरनी जीरा फिर बना दे वाला पेटे के हीरा फ्री का ये दादा आ गए मुनीब के फोन करता लोड है गाड़ी हमें बाग मरते पागला के लड़का पूरा गाड़ी लोड हुआ फिर नहीं देखनी नारायणापुर में का माल उतर गई नहीं लेकिन देखनी हाँ पूरा माल उतर गया चकाचक। फिर गनी गोविंद भैया लगे उन्होंने माल पूरा उतर गया देखत नहीं बड़ी टेंशन रखत ना बड़ी विपद बा हम कोनो बात नहीं तू होटल जाए जाके अपने फुरफुरिया में जल्दी से बैठे नहीं देखत नहीं बड़ी सूर ताल में एकदम चलाओ तो रही गाड़ी हम बस करा ऐसा चलाओ फिर रास्ता मिलना एक जन कहत ना 2 पेटी पानी मिल जाएंगे एकदम मिल जाए जितना का ना मिल जाए फिर देना 500 नोट कटनी फटाफट। फिर हम सिंदुरिया बच्चन जी के वहाँ पानी उतार के जल्दी से निकलनी महाराजगंज की और फिर कहता रुका हो बाबू कनी का है कहना पैसा ले लो मनोज जी भी आज पैसा देना गिन के हम बहुत बढ़िया। फिर रस्तों में पड़ेला रामपुर में रोहू रुक गई हम कहीं पूछ नहीं कुछ मलिया बिका जाए गई गंगा सागर भैया लगे कहीं कुछ रही कहना बाबू मरते पगला गए लड़का लौकत नहीं पूरा मलिया पड़ा हम कहीं हाँ भैया कोनो बात नहीं। फिर नहीं भैया लगे उनका राइस बॉक्स ऑर्डर कहीं कहना बहुत बढ़िया काम करेला हम कहीं ठीक है अंकल नमस्ते कहना बाय बाय हम कहीं ठीक है बाय बाय। फिर जैसे महाराज पहुंचा तनी हिमांशु बाबू भी पानी उतारता पानी उतारने के बाद बुआ कर ली जा यहाँ से तो वो टाटा कैली हम कहीं ठीक है बाय बाय बुआ। फिर का गई पूर्व सभासद उर्फ बंटी भैया के भी पानी उतार देनी पानी उतार के वहाँ से निकलनी फिर रवि भैया कहना बाय हम कहीं जल्दी जा माल लेके करमहा गई ना करमहा फिर हम गई कहाँ करण भाई लगे हम कहीं करण भाई कुछ ऑर्डर बा कहना कुछ ऑर्डर नहीं तू अंदर आवा हम कहीं का है बतावा जैसे अंदर जाते नहीं कहता चीज दिखाई हम कहीं का कहता जैसे सुनवा कर अरे तू तो एकदम एलियन वाला हो बाय बाय।